गाइस फिर मेरा एक न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। देख सकते हैं हम आए हैं बिहार से आसाम में। हम यहाँ पर का आपको दृश्य दिखा रहे देख सकते हैं यहाँ पर कितना मस्त दृश्य है। देखिए हम आपको टोकू पाटा दिखा दे रहे हैं। बिहारी भाषा में आपको मालूम नहीं है कि क्या बोला जाता है। देख सकते हैं हम लोग का इधर ज्यादातर नहीं होता है। हम आपको पीछे कैमरा यही टोकू पाटा ये लोग आसामी भाषा में बोलते हैं। देख सकते हैं कैसे इससे घर और बनाते हैं, अपने घर और छापते हैं। देख सकते हैं हम आपको दिखा देखिए इधर ज्यादा इसका बड़ा बड़ा पेड़ नहीं होता है, छोटा छोटा। देख सकते हैं यहाँ पर कितना सारा रोपा हुआ है। आपको दिखा दें, देख सकते हैं यहाँ पर पीछे चाय का खेती हुआ है, यहाँ पर तामुल का भी खेती है। और देख सकते हैं यहाँ पर कितना खूबसूरत मस्त नज़ारा है। प्लीज़ वीडियो में मतलब लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। हम ऐसे ही वीडियो बनाते रहेंगे। यहीं पर हम अपने वीडियो के एंड करते हैं।